आग लग जाएगी इसमें। Looks really crazy, man. So guys, the car is in Corsa mode right now. Hello guys, welcome back to another amazing video. Guys, we are on the highway. ये यमुना एक्सप्रेसवे and I am super excited because we are going to BIC again. उत्सव इस महीने कुछ ज्यादा ही चक्कर नहीं लग गए हमारे हैं ग्रेटर नोएडा के। एक तो गाड़ी तैयार करने के चक्कर में, उसके बाद BIC के तो इतने चक्कर लग गए क्या बताऊं। So guys, I'll tell you what today's event is all about. वैसे तो आप टाइटल और थंबनेल देख के समझ ही गए होंगे। So this is a pro drifting event by JK Tyres and it is called the JK Tyre Drift Championship. I know आप लोग सोच रहे होंगे भैया आपने इतनी तो अभी कोई प्रैक्टिस सेशंस करे ही नहीं थे, तो आप एकदम से प्रो ड्रिफ्टिंग चैंपियनशिप में पार्ट कैसे ले रहे हो या क्यों ले रहे हो? तो भाई ये तो मुझे भी नहीं पता क्यों ले रहा हूँ। एंड मेरे साथ सबसे बड़ी ट्रेजेडी तो भाई क्या हुई है कि मैंने अभी तक 2 प्रैक्टिस सेशन करे आज तक, 2-3 महीने से पहले आज तक मैंने ड्रिफ्टिंग नहीं करी थी। ऑब्वियसली डोनट्स वगैरह करे थे गाड़ियों में, मस्टैंग वगैरह में, पोर्शा वगैरह में, बट कभी प्रॉपर कंट्रोल ड्रिफ्टिंग नहीं करी थी। एंड सीख रहा था मैं साथ साथ। एंड सबसे बड़ा सीन क्या हुआ है भाई कि मैंने ड्रिफ्टिंग के 2 सेशंस जो प्रैक्टिस सेशंस करे वो अपनी E90 पे करे, तब वो ऑटोमेटिक थी। और ड्रिफ्ट इवेंट से एक दिन पहले मेरी गाड़ी रेडी हुई है और अब वो मैनुअल है। तो मेरे पास मैनुअल में सीट टाइम 5 मिनट का भी नहीं है एक्चुअली में, क्योंकि मैंने इवेंट से 2 दिन पहले पहली बार गाड़ी चला के देखी। एंड तब भी हमने नए पार्ट्स लगाए थे, मैनुअल तो करी थी। उसके अलावा नया स्टीयरिंग व्हील, हाइड्रोलिक हैंड ब्रेक। आज तक लाइफ में मैंने कभी हाइड्रोलिक हैंड ब्रेक यूज नहीं करी थी, कभी टच भी नहीं करी थी। तो इवेंट से 2 दिन पहले पहली बार मैंने हाइड्रोलिक हैंड ब्रेक यूज करी एंड गॉट अ फील फॉर इट। बट अभी भी मेरे कॉन्सेप्ट्स बहुत क्लियर नहीं है ये वाले सारे। तो लेट्स सी, होपिंग फॉर द बेस्ट कि क्या होता है, बस बेइज्जती ना हो जाए, क्योंकि जजेस वगैरह बाहर से आ रखे हैं। जापान से जजेस हैं, थाईलैंड से जजेस हैं और भी इधर उधर जगहों से जजेस हैं। अभी प्रैक्टिस टाइम मिलेगा, 1.5 घंटा प्रैक्टिस का मिलेगा, बट तब 20-30 गाड़ियां उस अरीना में प्रैक्टिस कर रही होंगी। तो देखो कितना टाइम मिलता है, कैसे करते हैं। जो बाकी मेरे जो साथ और भी मेरे दोस्त यार पार्टिसिपेट करे, सब कर रहे हैं, उनको 10-10 साल हो गए हैं, 15-15 साल हो गए ड्रिफ्टिंग करते हुए। गाड़ी चलाते हुए ड्रिफ्टिंग करते हुए 10-10 साल हो रखे हैं, 8-8 साल, 4 साल, 5-5 साल हो रखे हैं। कुछ मेरे ऐसे दोस्त पार्टिसिपेट करें जो दुबई जाके प्रॉपर कोर्स करके आए हुए हैं ड्रिफ्टिंग का। और मैं भाई यहाँ पर हाथ बिठाया ऑटोमेटिक पे, गाड़ी इवेंट से 1 दिन पहले मैनुअल हो गई। अब तो अपनी E90 बिल्कुल इट इज बिहेविंग लाइक अ न्यू कार, मतलब एक डिफरेंट ही कार है। और हम बहुत ज्यादा लेट भी होते जा रहे हैं, कॉज ड्राइवर्स की रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुकी है और उस पर ड्राइवर्स ब्रीफिंग भी है, विच आई डोंट वांट टू मिस। तो जल्दी से चलते हैं BIC और अपनी टीम का को साथ लेके चलेंगे। चलो जी, BIC पहुंच चुके हैं एंड यू कैन सी ओवर हियर JK टायर ड्रिफ्ट चैलेंज। सुपर एक्साइटेड। स्टोरी डाल देते हैं जल्दी से जाकर, स्नैप और इंस्टा पे भाई स्टोरी देख लेना भाई। ये तो स्पेक्टेटर भी आ रखे हैं, बहुत बेइज्जती होने वाली आज। क्या हाल है मेरे भाई? मजा आ गया भैया यार, थैंक यू। मुझे उम्मीद था एकदम आप दिखोगे। बस भाई हम भी आ गए आज। मैंने बोला था ना सिंह भैया आएंगे। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, आओ यार, हमारा ही इवेंट है भाई। हमारी तो कोई चेकिंग वेकिंग भी नहीं हुई, मैं पास निकालने लग रहा था। भाई ने कहा एंट्री टू द फास्टेस्ट सर्किट इन इंडिया। चलो जी, पहुंच गए। सुपर एक्साइटेड एंड सुपर नर्वस ऑल्सो भाई, सीरियसली बता रहा हूँ। मैं तो जल्दी से प्रैक्टिस करने बैठ जाऊंगा, क्योंकि जितना हमें अपनी मैनुअल गाड़ी के साथ अभी सीट टाइम मिलेगा ना, उतना हमारे लिए बेटर है। 1-1 मिनट काउंट्स। So guys, we are here now with my brother Mr. Arnav, pro rally driver. This is our E90 and अभी मतलब सीरियसली बताऊं, I haven't checked it out before, but आज थोड़ा सा चला के देखेंगे। आपने लास्ट वीडियो में देखा होगा, इसमें इशू था क्विक रिलीज के चक्कर में स्टीयरिंग बहुत ज्यादा आगे आ गया था, बट अब क्विक रिलीज हटा दिया हमने, सीधा हमने अडेप्टर पे माउंट कर दिया स्टीयरिंग। तो इट इज बैक इन प्लेस, इट विल डू द जॉब फॉर नाउ, बट क्विक रिलीज इसमें हम लगाएंगे। अपार्ट फ्रॉम दैट, माय FMSCI लाइसेंस इज स्टिल नॉट हियर, तो दिस इज अ प्रॉपर FMSCI सर्टिफाइड इवेंट। तो इसमें FMSCI का लाइसेंस चाहिए होता है। कल मैंने अप्लाई किया था, अभी तक लाइसेंस नंबर आएंगे एंड जब तक लाइसेंस नंबर नहीं आएगा तब तक हम रजिस्ट्रेशन नहीं करा सकते। सो आई एम स्टक हियर फॉर अ बिट, बट द कार is set and now the waiting game begins. Like that. I'll put it on your face to make it go, take it back. Hello, how are you? Thank you so much भाई, thank you for all the love brother, thank you। मकसूद भाई अब बहुत बड़ा हथौड़ा ले रहे हैं, लास्ट मोमेंट चीजें चल रही हैं, कट नहीं लेंगे। चलो काम हो गया, निकाल दो। सीट बेल्ट छूट गई भाई हमारी, बिल्कुल ही रॉ हो गई हमारी गाड़ी। भाई गलत लगा के थे स्टिकर, हम सीधा लगा रहे हैं। गाइस
ये इवेंट एक चाल है भाई इंडिया ड्रिफ्ट किंग सलम शेखो, ठीक है। इसने हम सबको बुलाया जीतना इसी ने, बस ड्रामा करने के लिए कि भाई और भी पार्टिसिपेंट्स थे। भाई जस्ट गॉट माय FMSCI लाइसेंस डन, नंबर आ चुका है, अब जल्दी से कराएंगे रजिस्ट्रेशन। वी आर वेरी लेट। तो भाई अब रजिस्ट्रेशन इज डन और उसके बाद एक इंडेमनिटी अभी हमने यहाँ जेके के पास भरा है, एक इंडेमनिटी हमें BIC को देना है, क्योंकि अगर इन केस समथिंग हैपेंस तो कोई भी लीगली BIC या जेके को रिस्पॉन्सिबल नहीं कर सकता। इंडेमनिटी का वैसे ही मतलब होता है कि इवेंट में आप अपनी मर्जी से पार्टिसिपेट करो, आपको कुछ हो गया तो आप खुद जिम्मेदार हो और लीगली कोई और लायबल नहीं है। सो यस, चलो भाई अब अपनी जान BIC और जेके टायर्स के नाम कर दिए और रजिस्ट्रेशन हो गया है। गाड़ी का नंबर अपना मिला है 11। जिनको पता है उनको पता है 11 क्यों लिया गया है। इट्स माय लकी नंबर। न्यूमेरोलॉजी के हिसाब से 1 मेरा नंबर है, बट उसमें क्या इशू है कि 0 नहीं होना चाहिए साथ में, तो इसलिए मैं खुद 1 ही रखता हूँ। अरे मेरा इंटर है राकेश भाई एंड ही हैज हेल्प्ड मी अ लॉट। राकेश भाई बताओ, हाउ आर यू मैनेजिंग ऑल ऑफ दिस? Helping है, just trying. Everyone is helping and it's a support from everyone. He is the guy, भाई मैं कहा था मतलब राकेश भाई नंबर नहीं आया, राकेश भाई लाइसेंस नहीं, he has helped me in FMSCI के लाइसेंस में, उसके अलावा भाई यहाँ रजिस्ट्रेशन में। Thank you so much, Priya. Couldn't have done it without you. I just want to introduce him. Amazing person. You see, very helpful and amazing. Thank you. Since you were very late, तो हमारा नंबर का प्रिंट नहीं निकला मेरे से। हर्ष की गाड़ी पे 17 लिखा हुआ है साइड में, प्रॉपर प्रिंटेड है, हमारी में ब्लैक स्टिकर है। भाई पाजी कलाकारी कर दी बिल्कुल। ठीक है ना पाजी? एक नंबर, बहुत प्यारा 11 बनाया है। ठीक है, भरने की जरूरत नहीं है, ऐसी बात है। चलो भाई 11 लग चुका है हमारी गाड़ी पे। मतलब चला के देखनी, क्योंकि अभी तक चला के नहीं देखी मैनुअल होने के बाद ढंग से। सिंस हमें सीट टाइम नहीं मिला, हम जगह जगह जाके दूसरे ड्राइवर्स को रिश्वत दे रहे हैं कि पीछे रहना, गंदा परफॉर्म करना। ठीक है आज भाई, ये आपकी पेमेंट चुपचाप। एक और हमारा भाई पीछे हमसे साथ करो भाई। आई ओड हिम वन बिकॉज़ ही हैड रिफ्यूल्ड माय कार फॉर मी, तो थैंक यू सो मच फॉर दैट भाई। एंड उसके अलावा भाई हर्ष भाई ब्रॉट द कार आल्सो ओवर हियर, तो थैंक यू सो मच फॉर दैट। Thank you so much for being part of first drifting competition in India. And we have 3 judges because drifting is all on judging. There's no timing. If I was there, I was going to put some timing also in it. And I'm sure you are aware of the number of categories. There are 3 categories: D1, D2, and open. चलो भाई, ड्राइवर ब्रीफिंग डन, टाइम टू प्रैक्टिस। So guys, I'm Ashwin Singh Takyar and I'm driving this beautiful E90 over here. It is drift prep and I'm really happy that JK Tyres has taken this initiative and a proper drift championship is happening in India for the first time. I'm really glad and let's see, all the best to everybody and all my fellow drivers. Yeah, perfect bhai. Thank you, all the best. Thank you so much. चाबी कौन ले गया मेरी गाड़ी की? भाई चाबी कहाँ है? चाबी कहाँ है? आज भाई इतनी एक्साइटमेंट थी टेस्ट करने के लिए, अपने नए कॉइल ओवर्स, अपने नई हैंड ब्रेक, नया स्टीयरिंग, सब कुछ, द होल सेटअप, बट चाबी नहीं मिल रही भाई। प्रैक्टिस शुरू हो गई है, चलो चाबी मिल चुकी है। सेफ्टी फर्स्ट, कुछ भी हो सकता है आज। चलो जय श्री राम। स्क्रूटनी रह गई थी, हम भूल ही गए थे, जल्दबाजी में स्क्रूटनी करवा रहे हैं। सो दे चेक एवरीथिंग बिफोर यू गो, दैट योर कार इज ओके, यू आर ओके, यू हैव अ हेलमेट, ग्लव्स, boots, they check everything. So this is something really good. भाई अभी पीछे ऐसी ड्रिफ्ट मारी ना भाई, गजब। गो कार्टिंग वाले बॉयज ने रिकॉर्ड करी है, मैंने नंबर वगैरह ले लिया भाई। क्लिप्स ले लेना, टीम का क्या को दिखानी है भाई। तेरा भाई एक हाथ से कंटिन्यूअस, मतलब भाई इतनी देर तक ड्रिफ्ट, मजा आया। गाड़ी ऐसी परफॉर्म कर रही है। चलो भैया, ट्रैक टाइम, ऑल द बेस्ट।
सब गाड़ी क्या परफॉर्म करी भैया, आपने तो कमाल कर दिया, एक नंबर। क्या ड्रिफ्ट आई है, वर्ल्ड क्लास ड्रिफ्ट। और भाई अभी टैंडम में पता नहीं कैसा परफॉर्म करेंगे। कोई बात नहीं, आप कर लोगे, मेरे को पता है आप कर लोगे। करना तो पड़ेगा ही, इतनी टीम तक यार का प्यार साथ है। तो गाइस कांड हो चुका है, 2 छोटे छोटे ड्रिफ्ट्स के बाद ही हमारी क्लच लाइन टूट चुकी है, हमारा पूरा क्लच फ्री हो गया। देखो क्लच लाइन टूट गई, क्लच लाइन आग लग जाएगी इसमें। लाइन टूट गई, लाइन ठीक कर गया कहीं ना कहीं। इसको वाइगरा देनी पड़ेगी। दूसरा कैसे आ रहा है? जो क्लच सिलेंडर होता है गियर बॉक्स लगा वो बंद करके। एक बार क्लच किक करी, हाँ एक बार वहाँ पार्किंग, 2 क्लच किक करी, उसके बाद तो 5 मिनट तक किक मारी, क्लच तो किक किया ही नहीं। उसके बाद पता नहीं हमें ही नजर लग जाती है। मैंने ऐसा परफॉर्म किया कि मैंने खुद उम्मीद नहीं करी थी कि मैं मैनुअल गाड़ी एकदम हाथ में आती विदाउट एनी प्रैक्टिस ऐसी 2 ड्रिफ्ट मार दूंगा, ठीक खत्म कहानी। ओह क्रेजी। तो भाई सूट भी नहीं था, उनके टीम तक क्या सोच रही है, क्या पहना हुआ था? फायर प्रूफ इनर, ठीक है। सूट नहीं था तो सूट नहीं, गाइस ने मेरे को बोला आप ये कम से कम इनर पहनो, तो हमने इनर पहना, हेलमेट है, ग्लव्स है, हमारे पास सब कुछ है, और गाड़ी नहीं है अब ड्रिफ्टिंग करने के लिए। वो मत कर देना खट्टा मीठा की तरह, आप भी टेक करके देता हूँ यार, अभी तो इतना एक्साइटेड। देसी जुगाड़ गियर में स्टार्ट करके मकसूद भाई लेके चल रहे हैं हमारी जाने मन को वापस। हट जाओ हट जाओ हट जाओ, ब्रेक नहीं है भाई आज। उत्सव यार बेचारा मेरा भाई बहुत मेहनत करता है यार, ये जल्दी से हटा रहा है ताकि गाड़ी बंद ना हो, क्योंकि अगर ब्रेक मारी तो बंद हो जाएगी, क्लच एंगेज ही नहीं हो रहा है। थैंक यू ब्रो। मकसूद भाई गाड़ी अभी आपने ओके करके देनी है, चलानी है अभी गाड़ी। द कार इज बैक इन द पिट्स, और अब देखेंगे क्या प्रॉब्लम हो रही है। और सिर्फ ऐसा नहीं है कि अपनी गाड़ी में थोड़ी प्रॉब्लम आ रही हो, और भी कई सारी गाड़ियों में आ रही हैं छोटे मोटे इशूज। तो गाड़ियां पिट्स में वापस आती हैं, ओके होती हैं, फिर वापस चली जाती हैं ड्रिफ्ट करने। सो वी आर जैकिंग अप द बीस्ट, लेट्स सी। ऑयल तो निकल रहा है नीचे से, ऑयल तो उधर ही बहुत गिर गया था। ये तो पहले लगा लाइन फटी है, पर मास्टर सिलेंडर की हो सकती है कि धुआं बहुत निकल रहा है, बट किसी एग्जॉस्ट पाइप पे गिर गया होगा। लाइंस भी देख लेंगे, मास्टर सिलेंडर भी देख लेंगे। कह रहा मास्टर सिलेंडर है, मैंने वही बोल दिया था, मेरा क्लच की लाइन फटी है। तो मेरे को धुआं जब निकला ना और क्लच फ्री हो गया, मेरे को तभी समझ आ गया था यार बीटी हो गई है। तो हैंड ब्रेक क्लच किक मारा मैंने, 4-5 डोनट्स इधर किए, वार्म अप सेक्शन में 2-4 किए, उसी में अभी एक्सपेरिमेंट है यार, देखो धीरे धीरे पता चलेगा। यू कांट गेट इट राइट ऑन द फर्स्ट ट्राई, नॉट इवन द कार, नॉट इवन द ड्रिफ्ट। ये चीज़ है, गाड़ी भी हमने ऐसी चीज़ करी है जो कुछ अलग ही है, समझ रहा है। मैनुअल शॉप गाड़ी इंटेंडेड नहीं थी ना इसके लिए। बट मैंने ना वहाँ पे बहुत सारी ड्रिफ्ट देखी, मेरे को 3 ही ड्रिफ्ट अच्छी लगी। एक सबसे पहले आपकी भाई क्या घूम रही थी अपनी गाड़ी, और फिर दूसरी सनम भैया है, बाकी कोई गाड़ी ऐसे वर्थ इट नहीं लग रही थी, क्योंकि वहाँ पे भी जब आप ड्रिफ्ट करने लगे सारे स्पेक्टेटर इधर ही देखने आ गए। भाई सुनील कुमार भाई है, मेरे को असिस्ट कर रहे हैं, स्कूटी में लिफ्ट दे रहे हैं आगे तक। चलो सुनील भैया लेट्स गो। क्या करे उत्सव, इतनी चोला भी ड्रिफ्ट करने की। एक इतनी प्यारी तैयार हुई V8 है ना, ये खून चला रही है। आई रियली वांट टू बिल्ड अ प्रोजेक्ट लाइक दिस। This one is built by KS Motorsports. It's come all the way from Bombay. It's a V8 swap. बहुत जल्द हमारी E90 भी ऐसी दिखेगी भाई। इंजन स्वैप करूंगा डेफिनेटली, बट आई विल पुट जापानीज। आपकी का क्या हुआ? सबकी अलग प्रॉब्लम्स चल रही हैं। कॉइल ओवर टूट गया, पता नहीं है कौन से गड्ढे में गई है। कॉइल ओवर कैसे टूट गया यार? वेट ट्रांसफर किया था ज्यादा तेज, तब भी नहीं टूटना चाहिए। आगे तो वेट ही नहीं है। अच्छा आगे तो इंजन ही नहीं है भाई। चले लो, मैं मकसूद भाई की पप्पी ले लिया, थोड़ा बुरा मान गए थे भाई। क्या गाड़ी बिल्ड हुई है यार, कॉइल ओवर्स गेको के भाई, क्या क्रेजी। सिर्फ कॉइल ओवर्स बदलते ही ना गाड़ी की फील ही चेंज हो गई। मतलब द कार वांट्स टू ड्रिफ्ट, कह रही है कर और कर। इधर मेरा छोटा भाई, मेरा पिट क्रू मेरे लिए एनर्जल बना रहा है। सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। अगर आप ऐसे मोटरस्पोर्ट इवेंट्स पे आते हो तो गर्मी बहुत होती है एंड डिहाइड्रेशन हो सकती है। सो मेक श्योर कि आप अपने साथ कोई ऐसे ORS वगैरह कुछ लाओ। तो WHO ORS भी ला सकते हैं, हम लोग एनर्जल लाते हैं क्योंकि इट टेस्ट बेटर। सो दिस इज समथिंग रियली इंपॉर्टेंट। अगर आप ऐसे कोई इवेंट वगैरह पे आते हो तो मेक श्योर यू कैरी ORS विद यू एंड ऑब्वियसली वाटर बॉटल्स एंड फूड खाने पीने को। Sahil Khanna is one person who has helped me so much in building my drift car, in getting me into drifting. मतलब एक हमारा दलाल भाई और दूसरा हमारा खन्ना भाई। मतलब 2 खन्ना हमारे पास, एक पीछे भी खन्ना है, एक इधर भी खन्ना है, दोनों खन्ना ब्रदर। बट थैंक यू सो मच ब्रदर। आपने भी पहली बार गाड़ी चलाई है वहाँ से गैराज से आने के बाद, और आप डर रहे थे ऑटो मैनुअल ऑटो। भाई एक क्लच किक में गाड़ी क्या, अच्छा स्टीयरिंग कैच करते ही सिर्फ वही स्टीयरिंग ले रहा है एंड थ्रोटल से मॉड्यूलेट करोगे तुम। ट्रांजिशन करना सीखे, ट्रांजिशन आता है, वो कर रहा था, हो गया था ट्रैक पर। अरे उड़ गया, कह रहा वार्म अप कर लो यहाँ पे टायर।
मैं वहीं उड़ गया। अच्छा कुछ ज्यादा ही घुमा दी मैंने। It is fixable. The lines are coming from Jaywar, so the guy is there. अब let's see. But मुझे कोई practice टाइम मिला नहीं, तो मैं फ्री के मजे लेने चले जाऊंगा ट्रैक पे। कोई प्रैक्टिस रन है। अब हमारा इवेंट ही भाई कोई क्वालिफाइंग नहीं है, हमारा सब प्रैक्टिस रन है। थोड़ी सी कॉलेज वाली फीलिंग आ रही है, बिल्कुल बिना पढ़े पेपर देने वाली। You really gave me confidence. जो आपने थोड़ी चला के देखी तो फिर मेरे को थोड़ा पता चला कि हाँ नहीं कम है गाड़ी। Our machine is missing that power. It has a lot of power. It is more than enough. A few moments later. चलो हम जा रहे हैं with my bro अर्नव थोड़ी सी गेड़ी मारने। भाई जरा मसाजिंग सीट्स ऑन कर दो यार। All right, done. Meet Lexi, sexy Lexi. Oh my god, I need this for my car. But उससे पहले 2GZ डालना पड़ेगा। Crazy car from the inside यार, quite comfortable. It'll be a good replacement for the Panamera, है ना? Hello, how are you, Gaurav? I have proof that Arnav has given his Lexus to me for drifting. This is on camera. So we are again back to an automatic. मजाक कर रहा हूँ भाई। अपनी गाड़ी देखा, beautiful car यार, beautiful interior. ये क्या कर दिया? ऑन करती तो बिल्कुल ही देखना कहाँ पहुँच गए। पेट में घुस गया स्टीयरिंग। अभी ईवी मोड में ये कैसे हटाएंगे ईवी मोड से? मेरा धर्म भ्रष्ट हो जाएगा ना ईवी में चला के। ब्यूटीफुल कार यार। आई बेट इसकी ड्राइव भी अच्छी होगी बहुत। सुबह से मैनुअल चला रहा हूँ, ऑटोमेटिक अजीब सी लगने लग गई। अब गोइंग टू हिट विद इट। और भैया आपका गाड़ी कब ठीक होगा? मैं भी यही सोच रहा हूँ भाई। मैं सब कुछ सेटअप करके बैठा हूँ, अश्विन भैया आएगी, चलो थोड़ा सा चेस कर लेंगे। भाई मैं ही चेस हो रखा हूँ फिलहाल तो। क्या बताऊँ। पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंग इज ओवर देयर। कौन है उनके हुआ? भाई क्लच लाइन हट गई, पर तेरे भाई ने ऐसी ड्रिफ्ट करी ना। अभी तेरे को दिखाऊं, तू मानेगा ही नहीं। मैं पहली बार चला रहा हूँ आज गाड़ी। इनका वीडियो चाहिए फिर मानेंगे नहीं तो। अभी मैं दिख रहा हूँ पूरा प्रॉपर भाई। हाँ तुम्हारा झोटा पूरा दिखेगा। बड़ा खटक गया। थ्रॉटल दिया तो एकदम से ईवी मोड हट जाता है, इंजन पे आ जाती है गाड़ी, आवाज आई एक दूसरे। सही है भाई, सबकी गाड़ियां वापस है प्रैक्टिस करके। हमारी मिड प्रैक्टिस ही वापस आ चुकी है। पता नहीं क्या होगा हमारी जानेमन के साथ। भाई अगर ये लाल होता ना तो सेंटा क्लॉज लग रहा था कसम से बता रहा हूं। बाहर तो जाने नहीं दे रहे, अंदर बड़ी मुश्किल आने दी है। उत्सव ये ले आए ड्रिफ्टिंग के लिए, इससे करेंगे अब आगे का सेशन सारे। चलो So tomorrow on Thursday, yeah, you're not going to be all the way through. As we say, we get to that good time. Okay.
V60 in 2 separate turns. Come on, come on, control it. That's the right way to do it. Okay, you did it. You kissed it better. Now you got that. He does it. Well, I'm not. Oh my God. हमारे भाई हमें मोटो जीपी में मिले थे, कुछ कहना चाहोगे आप ब्लॉग के लिए? भाई बहुत अच्छे हैं भाई, बहुत हम्बल है। थैंक यू सो मच। ये जैसा बिल्ड कोई नहीं करता इंडिया में। तरुण भाई, हुराकान की चाबी देना जरा। अर्नब ने भी दी थी अभी लेक्सस ड्रिफ्ट करने के लिए। तो बिल देकर आया उसका। अरे दो नाम दूसरा बिल बिठाएंगे। देखो ये होता है भाई, ये होता है। तो पकड़ो भाई, लवली बीस्ट यार। व्हेनेवर आई लुक एट इट, इट इज वन हेल ऑफ अ बीस्ट। एंड द बेस्ट पार्ट कि यू गॉट रियर व्हील ड्राइव, सबसे बेस्ट पार्ट। लुक्स रियली क्रेजी मैन। बहुत अच्छा स्पेक है गाइस। इट्स ऑल ब्लैक विद रेड कैलिपर्स एंड द रेड सॉफ्ट टॉप। लुक्स क्रेजी। देखते हैं, तरुण भाई कह रहे हैं तू पहले फिट नहीं आया था, एक बार अब बैठ के देख। अगर आप रूफ खोलोगे तो मैं आ जाऊंगा फिट। वो करमवीर वाली कूपे थी, ये सॉफ्ट टॉप है, इसमें आ जाएगी खोल के। इसमें वो की से नहीं होता, सारा पीछे नहीं है। वो तो सब जर्मन गाड़ियों में होता है सॉफ्ट टॉप, तो जेन्युइन नहीं है। हाँ, बट जब ये कन्वर्ट होती है इट लुक्स क्रेजी यार। दिस कार्बन, बट फिर आप इसको कार्बन रखते ना, आपने ब्लैक क्यों स्पेक करा? अच्छा, स्टैंडर्ड ही है एंड जो सारा ये है, ये सारा तो एल्यूमिनियम होगा। एल्यूमिनियम और कार्बन मिक्स है। भाई मैं सीट सेटिंग थोड़ी छेड़ दूंगा। बस ये लास्ट है। क्या बात कर रहे हो यार? हाँ, ये लास्ट है। To be honest, I'm kind of scared. Steering भी इतना ही है। Sorry guys, speed का क्या? If I ever get a Lambo, I'll have to get the Urus. उसके पैसे नहीं है अभी। I think I'm fit in the Aventador. No, are you crazy? Aventador ले लूँ, फिर तो उसमें क्लच ही डालते रहियो। दूसरा पैर डालूं अंदर? भाई नहीं आ डाल नहीं आ पाऊंगा। डाल दो। मत भरोसा, विश्वास आ गया यार। अब कितनी देर रह सकते हैं ऐसे? This is the interior of the Huracan. Crazy man. ऐसा लगता है spaceship का cockpit है. Seriously, it is amazing. और अब fit भी हो चुका हूँ मैं। अगर ये convert करके मैं बैठूँ और फिर उसके बाद इसको वापस टॉप ऊपर कर दूँ तो ये गाड़ी ली जा सकती है। टाइट है ये ना, it won't be that comfortable. चलो भाई, starting the Huracan. Oh, crazy भाई. So guys, the car is in Corsa mode right now. क्या क्रैकल्स दे रही है यार, मतलब मजेदार। मुझे निकाले I'll help you. पहले दोनों पैर बाहर निकाल। ये मेरे साइज के लिए। This was designed for Italian men. इटालियन They are smaller in frame, no? हमारा भाई कोई इटालियन मॉडल से कम है क्या? तेरे लिए सिर्फ डिजाइन है अमेरिकन का एक्चुअली। हाँ, तभी एंडेवर एकदम खुली डुली, सीट्स एकदम खुली डुली। ये नहीं अमेरिकन कार, उनका साइज ही अलग है। उनका साइज ही 50% चेन में नहीं होता। आप एक मिनट हमारे वकील साहब से मिलवा दे, हम डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट से आ रहे हैं। स्क्रूटनी में पूछ रहे थे, एक मिनट सूट का है, नीचे बोलेगा ये पहना तो हुआ है। किस किस ने धूम देखी है? ओह नो, उसमें उदय चोपड़ा देखा है, ये हमारे साथ करते थे।
कट कर देना प्लीज। ड्रिफ्टिंग से ज्यादा तो हुर्र खान ने खींच लिए सारे बंदे, देख लो हुर्र खान सारे बंदे ले आई। हुर्र खान भगा रहे सारे क्योंकि भीड़ सारी यही आ रही। भीड़ देखो। ऐसे बेकार लोग है ना, मैं क्या 12:30 बजे पहुंच जाऊंगा भाई, हमारे भाई को सपोर्ट भाई, हमारे इतने टाइम क्या करें। A few moments later. क्लच लाइंस आ चुकी है हमारी और मकसूद भाई ने लगा भी दिए हैं। अब क्लच का प्रेशर बना रहे हैं। जैसे ही वी गेट डन विद द कार उसके बाद इसको लेके चलेंगे। हमारी D1 D2 दोनों रेसेस निकल चुकी हैं और अब सिर्फ ओपन कैटेगरी रह गई है, तो ओपन कैटेगरी में अब पार्ट लेंगे। D1 D2 मिस हो गया यार, ना प्रैक्टिस टाइम मिला ना कुछ मिला, बस आते ही जो 2-3 ड्रिफ्ट्स आपने देखी वही लगी। उसके बाद क्लच लाइन फट गई क्योंकि हमारे को टाइम ही नहीं मिला यार गाड़ी टेस्ट करने का। कल शाम में गाड़ी बिल्ड हुई और उसके बाद सीधा आज कॉम्पिटिशन में टेस्ट हो रही है। मेरे पास हफ्ता होता ना तो मैं बहुत अच्छे से उस गाड़ी को टेस्ट कर लेता और उसके बाद कोई ऐसा इशू आने नहीं देता। बट एनीवे कोई बात नहीं, जल्दी से प्रेशर बिल्ड हो उसके बाद चलते हैं इसको लेके एंड लेट्स सी व्हाट दिस बेबी कैन डू। सरी घूम गया एकदम। टीम तक यार कैसी लगी, चक्कर है कि नहीं है? बढ़िया चल गया यार। फिर की ये प्रैक्टिस रन पे वार्म अप से आगे नहीं जा पा रही। अरे क्या बात है यार, मैं गाड़ी भेजता हूँ गर्म होने के लिए, ठंडी हो जाती है। ठंडा कर दो 10 मिनट में सही। एक मिनट में कैसे होगा? 1 मिनट में नहीं, बहुत लंबे लंबे डोनेट मारे आपने। स्टॉक क्लच है वो, रेसिंग क्लच मंगाओगे? आगे आगे अभी 10 मिनट खड़ी कर दो, वापस आ जाए। चली जा रही है, मजा आने लग गया था। क्या सेक्सी लग रहा था। कोई चीज बनी है यार। You wanna get in? भाई गियर नहीं डल रहा। साथ में खट जा, गियर एकदम से डलेगा।
चल रहा है। ये देखियो इधर आइए अंदर, सनरूफ ड्रेनेज है, ठीक है, ये खुला हुआ है। मैं ड्रिफ्ट मार रहा हूँ, मिड ड्रिफ्ट में हूँ, मुंह से ऊपर पानी गिर रहा है ड्रेनेज से, पूरा चश्मे में, मुंह में पानी पानी। क्रेजी सीन भाई। ये गाड़ी मतलब इतनी अच्छी है ना, मतलब चाहे जितना भी ब्रेक डाउन हो रही है, वो भी देखो हिट एंड ट्रायल से हमने ऑटोमेटिक गाड़ी में मैनुअल ट्रांसमिशन लगाया था। ऑब्वियसली हमें भी 1-2 दिन चाहिए होते हैं उसको सेट करने के लिए। अभी क्लच सेट नहीं है, इसलिए बार बार हीट हो रहा है, बार बार डिसएंगेज हो रहा है। बट आई लव दिस कार मैन, सीरियसली। मतलब ये जितना फन मेरे को इसने कराया ना भाई, सच बता रहा हूँ, डिफेंडर कभी भी नहीं करा सकती। डिफेंडर नाराज हो गई ना तो लैंड रोवर है, सारी लाइटें जला देगी वैसी। हे डिफेंडर देवता हूँ, मैं मजाक कर रहा था। A few moments later. तो भाई यहाँ पर हम आ गए पार्टी में, लोग कुर्सियों में बैठे, हम अपनी ड्रिफ्ट कार में बैठे हैं। इशू भाई साथ में, और ही सारी सीट्स बढ़िया, यहाँ पार्टी हो रही है। Don't lose your energy. Put your hands up and show me some energy. भाई अब उत्सव लेके जा रहा है गाड़ी हमारी, हर्ष भाई को लेने वापस वर्कशॉप जा रही है, और हम वापस हमारी प्यारी खटारा स्कॉर्पियो एन पे। घुमा दे उत्सव, घुमा दे। अरे ऐसे ही बोल रहा हूँ, कहीं चली जाएगी। बहुत मजा आया, आज का इवेंट बहुत क्रेजी था एंड वी हैड अ लॉट ऑफ फन। थोड़ा गाड़ी ने इश्यूज करे, बट दिस इज पार्ट ऑफ द गेम एंड टेस्टिंग का टाइम नहीं मिला था। मैं ऑब्वियसली कई बार रिपीट कर चुका हूँ ब्लॉग में, बट बहुत ज्यादा मजा आया। व्हाट इज इंपॉर्टेंट इज हैविंग फन। हम किसी कंपेटिटिव उसके लिए नहीं आए थे, हम अपना फन करने आए थे। साहिल भाई भी मेरे से अग्री करेंगे पूरा कि हम मौज लेने आए थे भाई, और हमने खूब मौज लिया। जितनी मेरी गाड़ी चली मैंने उसमें मौज ली, जितनी साहिल भाई की चली उतनी उसमें मौज ली, और चलनी चाहिए थी। हाँ, और चलनी चाहिए थी, बट अभी हिट एंड ट्रायल मेथड है, धीरे धीरे सब कुछ वर्क करेगा। एंड अभी तो गियर बॉक्स स्वैप किया, जब इंजन स्वैप करेंगे तब तो भाई पता नहीं कितनी जरूरतें होंगी। बट एनीवे, बारिश वारिश शुरू हो गई है और भाई बहुत भयंकर सर्दी हो गई है यहाँ पर। तो भाई और वीडियो को हम बना करते हुए यहीं पर करते हैं एंड। यू गाइस नो द ड्रिल, यू हैव टू लाइक दिस वीडियो, शेयर विद ऑल योर फ्रेंड्स एंड फैमिली, आल्सो सब्सक्राइब टू द चैनल, बेल आइकन जरूर दबा देना। सी यू इन द नेक्स्ट वन। टीम का ख्याल, बाय बाय।